नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अजय और मैं आपका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज की हमारी वीडियो का जो टॉपिक है वो है हीट इंजन, हीट पंप, रेफ्रिजरेटर वर्क कैसे करते हैं और कैसे हम इनकी एफिशिएंसी को निकाल सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप हमारी प्रीवियस वीडियो देख लें, सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स की, क्योंकि अगर आपको वो टॉपिक अच्छे से आता है तो आज का टॉपिक आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। ठीक है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप पहले वो वीडियो देख लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। ठीक है। तो पहले बात करते हैं कि हीट इंजन कैसे वर्क करता है। हीट इंजन हमारा एक वर्क प्रोड्यूसिंग डिवाइस है और उसमें हम एक सोर्स से हीट लेके इंजन को सप्लाई करते हैं, जिसमें से हमें कुछ वर्क मिलता है और कुछ हमें वो सिंक में सप्लाई करना पड़ता है हीट को, बची हुई हीट को। क्योंकि हम जानते हैं कि हीट एक लो ग्रेड एनर्जी है, वो पूरी तरह से वर्क में कन्वर्ट नहीं हो सकती, उसका कुछ ना कुछ हिस्सा बचेगा ही जरूर, जो कि हमें सिंक में छोड़नी पड़ेगी। सिंक क्या है हमारा? सिंक हमारा इन्वायरमेंट भी हो सकता है। ठीक है। तो उसका ये डायग्राम है, ये है हमारा सोर्स, ये है हमारा इंजन, इंजन से कुछ वर्क प्रोड्यूस हो रहा है और ये है सिंक। ठीक है। सोर्स से हम Q1 अमाउंट ऑफ हीट इंजन को सप्लाई करेंगे, इंजन हमें वर्क देगा W, और Q2 अमाउंट ऑफ हीट हमें सिंक को सप्लाई करनी पड़ेगी क्या? वो पूरी हीट जो है वो पूरी तरह से वर्क में कन्वर्ट नहीं हो पाएगी। ठीक है। तो अब बात करते हैं इसकी एनर्जी बैलेंस इक्वेशन के बारे में। एनर्जी बैलेंस इक्वेशन, एनर्जी बैलेंस इक्वेशन को निकालने का एक सिंपल सा फंडा क्या है कि यहाँ पे जो भी डिवाइस लगा होगा ना, उसमें से क्या तो उसमें आ रहा है और क्या उसमें से निकल रहा है। ठीक है। जो उसमें ऐड हो रहा होगा उसको एक तरफ लिख लेंगे, और जो उसमें से निकल रहा होगा उसको इक्वल टू के दूसरी तरफ लिख लेंगे। ठीक है। तो इसमें ऐड क्या हो रहा है? इसमें ऐड हो रही है हमारे Q1 अमाउंट ऑफ हीट, और इसमें से निकल क्या रहा है? इसमें से निकल रहा है W वर्क और Q2 अमाउंट ऑफ हीट, जो कि हमारी सिंक में जा रही है। ठीक है। तो ये आ गई इसकी एनर्जी बैलेंस इक्वेशन पर, और हम इससे निकाल लेंगे हमारा वर्क डन। वर्क डन आ जाएगा हमारा Q1 माइनस Q2। ठीक है। तो अब बात करते हैं इसकी एफिशिएंसी क्या होगी। एफिशिएंसी का जो हमारा फॉर्मूला होता है वो होता है आउटपुट बाय में इनपुट। ठीक है। यहाँ पे आउटपुट क्या है? आउटपुट हमें मिला है वर्क, और इनपुट हमें क्या दिया है? इनपुट हमने दिया है इसमें Q1 अमाउंट ऑफ हीट। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, W क्या है हमारा? Q1 माइनस Q2, और हीट जो हमने सप्लाई किया है वो है Q1। तो ये आ जाएगी इसकी एफिशिएंसी का फॉर्मूला। और एक बात दोस्तों, अगर क्वेश्चन में हमें यहाँ पे दिया हो T1 और यहाँ पे दिया हो T2, मतलब टेम्परेचर डिफरेंस गिवन हो इन दोनों के, तो ये फॉर्मूला इसमें कन्वर्ट हो जाएगा, T1 माइनस T2 डिवाइडेड बाय T1। ठीक है। तो ये था हीट इंजन। तो अब बात करते हैं हीट पंप के बारे में। हीट पंप हमारा एक वर्क अब्जॉर्बिंग डिवाइस है। हीट पंप को हमें वर्क देना पड़ता है, इसमें वर्क एब्जॉर्ब होता है। और जो ये हमारा हीट पंप करता क्या है? हीट पंप हमारा हीट को ट्रांसफ़र करता है हमारे डिज़ायर्ड इफेक्ट के अकॉर्डिंग। तो हीट पंप का कोई अगर हम एग्जांपल लें तो वो होता है हमारा ब्लोअर। ब्लोअर में क्या हो रहा है? ब्लोअर में हम इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कर रहे हैं, और ब्लोअर हमारा इन्वायरमेंट से हीट लेके उसको गर्म हवा में कन्वर्ट कर देता है, और वो उस जगह छोड़ता है जहाँ हमें रिक्वायरमेंट है, जैसे कि हमारा रूम। ठीक है। तो उसका जो डायग्राम है वो है ये। अब इसमें क्या हो रहा है? इसमें हम इन्वायरमेंट से हीट ले रहे हैं। ठीक है। इन्वायरमेंट क्या है हमारी? सिंक। सिंक से हमने Q2 अमाउंट ऑफ हीट ली और हीट पंप में गई, उसको हमने कुछ वर्क देना पड़ा उस हीट को ट्रांसफ़र करने के लिए, और वो हीट गर्म होके कहाँ गई? वो हीट गर्म होके गई हमारे सोर्स में। ठीक है। तो यहाँ पे एनर्जी बैलेंस इक्वेशन क्या बनेगी? एनर्जी बैलेंस इक्वेशन बनाने का फंडा मैंने आपको बताया ही था कि यहाँ पे जो भी डिवाइस होगा उसमें जो ऐड हो रहा है वो एक तरफ लिख लेंगे, और जो उसमें से निकल रहा है वो दूसरी तरफ लिख लेंगे। तो यहाँ इस केस में एनर्जी बैलेंस इक्वेशन होगी, एनर्जी बैलेंस इक्वेशन। अब इसमें ऐड क्या क्या हो रहा है? ऐड हो रहा है इसमें Q2 प्लस W इज इक्वल टू Q1 अमाउंट ऑफ हीट निकल रही है। ठीक है। तो यहाँ से हम निकाल लेंगे हमारा वर्क डन। वर्क डन आ जाएगा हमारा Q1 माइनस Q2। तो आपने देखा Q1 माइनस Q2, हीट पंप में भी वर्क डन यही आया है और हीट इंजन में भी वर्क डन यही आया था। अब बात करते हैं इसकी एफिशिएंसी के बारे में। तो दोस्तों, जो हमारे वर्क कंज्यूमिंग डिवाइस होते हैं ना,
उनकी हम एफिशिएंसी नहीं निकाल सकते, उनकी हम निकालते हैं कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस। तो देखते हैं कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस क्या होगी इसकी। कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस का फॉर्मूला होता है कि हमें क्या तो डिजायर्ड इफेक्ट चाहिए और हमें कितना वर्क इनपुट देना पड़ा। तो यहाँ पर डिजायर इफेक्ट क्या है, यहाँ पे डिजायर इफेक्ट है हीटिंग। हीटिंग कहाँ होगी, हाई टेम्परेचर पे। हाई टेम्परेचर क्या है हमारा Q1, ठीक है। और हमें वर्क कितना देना पड़ा, Q1 माइनस Q2। तो ये आ जाएगी COP इन केस ऑफ हीट पंप। और सेम अगर क्वेश्चन में हमें इन दोनों के बीच का टेम्परेचर डिफरेंस गिवन है तो वो होगा T1 और T2। तो उसमें COP का फॉर्मूला हो जाएगा T1 डिवाइडेड बाय T1 माइनस T2। तो ये था हमारा हीट पंप। तो अब बात करते हैं रेफ्रिजरेटर के बारे में कि एक रेफ्रिजरेटर कैसे वर्क करता है। रेफ्रिजरेटर भी हमारा हीट पंप की तरह एक वर्क एब्जॉर्बिंग डिवाइस है। इनके डायग्राम भी ऑलमोस्ट सेम है, आप देख सकते हैं। इसका भी यही है और इस केस में भी डायग्राम यही है, ठीक है। तो डायग्राम भी इक्वल है इनके। अब इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हमें रेफ्रिजरेटर में क्या चाहिए, हमें रेफ्रिजरेटर में चाहिए कूलिंग। कूलिंग इफेक्ट के लिए हम क्या करेंगे, हम जो हमारी सिंक है ना, मान लीजिए ये हमारा एक रूम है जिसको हमने ठंडा करना है। अगर हम जो हमारी रूम में एयर है वो हमारी एक नॉर्मल टेम्परेचर पे है, मान लीजिए वो 25 से 30 डिग्री सेल्सियस पे है यार। तो अगर हम उसमें से हीट को निकाल लेंगे, हम उसमें से हीट को एक्सट्रैक्ट कर देंगे तो उसकी जो एयर का टेम्परेचर है वो कम हो जाएगा। कम होने का क्या मतलब है कि वो ठंडा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि हम इसमें से हीट को निकाल रहे हैं। Q2 अमाउंट ऑफ हीट जो है हमारी वो रेफ्रिजरेटर में जाएगी, उसको हमने कुछ वर्क देना पड़ेगा और वो हीट जो है वो सोर्स में ट्रांसफ़र हो जाएगी। तो यहाँ पे एनर्जी बैलेंस इक्वेशन भी सेम आएगी जो हमारी हीट पंप में थी। Q2 प्लस W इज इक्वल टू Q1। तो वर्क डन आ जाएगा हमारा Q1 माइनस Q2। तो इन तीनों केस में ही हमारा वर्क डन जो है वो Q1 माइनस Q2 रहा। हीट इंजन के केस में भी, हीट पंप के केस में भी और रेफ्रिजरेटर के केस में भी, ठीक है। अब बात करते हैं इसकी COP के बारे में। COP मैंने कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस, उसका वही है फॉर्मूला, डिजायर्ड इफेक्ट डिवाइडेड बाय वर्क इनपुट। तो यहाँ पर हमारा डिजायर इफेक्ट क्या है, यहाँ पर हमारा डिजायर इफेक्ट है Q2, क्योंकि हमें चाहिए यहाँ पे कूलिंग। और हमने वर्क डन कितना दिया, हमने वर्क डन दिया Q1 माइनस Q2। तो ये आ जाएगा इसकी COP का फॉर्मूला, ठीक है। और वैसे ही अगर क्वेश्चंस में टेम्परेचर डिफरेंस गिवन हो T1 T2 तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, सॉरी COP T2 T1 माइनस T2, ठीक है। तो ये था हमारा रेफ्रिजरेटर। अब हीट पंप और रेफ्रिजरेटर के बीच में एक रिलेशन भी निकल करके आता है। तो ये देखते हैं कि वो रिलेशन क्या है। हम पहले लिख लेंगे COP ऑफ हीट पंप। COP ऑफ हीट पंप क्या थी, Q1 डिवाइडेड बाय Q1 माइनस Q2। अब हम लिख लेंगे COP ऑफ रेफ्रिजरेटर। COP ऑफ रेफ्रिजरेटर क्या था, Q2 Q1 माइनस Q2। अगर हम इन दोनों COP को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो देखिए इन दोनों के बीच में क्या रिलेशन निकल के आएगा, COP ऑफ हीट पंप माइनस COP ऑफ रेफ्रिजरेटर, ठीक है। COP ऑफ हीट पंप क्या है, Q1 माइनस Q2 माइनस Q1 माइनस Q2, ठीक है। अब इन दोनों के बेस जो है नीचे जो है वो इक्वल है, वो आ जाएगा Q1 माइनस Q2। और ऊपर क्या बचा, Q1 माइनस Q2। तो ये आ गया इक्वल, ये आ जाएगा हमारा 1। तो इन दोनों के बीच में क्या रिलेशन बना, इन दोनों के बीच में जो रिलेशन बना वो है COP ऑफ हीट पंप माइनस COP ऑफ रेफ्रिजरेटर इक्वल टू 1। तो ये था इन दोनों के बीच का रिलेशन। तो होप आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया होगा। ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो यार लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। बिल्कुल फ्री है, कोई पैसा नहीं है।
और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाए। धन्यवाद।